Manu and Madhavi Parekh. Some of you may have already watched the husband and wife mentoring young students at the ongoing workshop here, and in a few moments from now, we shall have the privilege of a slideshow presentation by them. Padma Shri Awardee, recipient of the President's Silver Plaque Award and Sahitya Academy's National Award, Ahmedabad-born Manu Parekh's love of form and colour brought him to the Sir J.J. School of Art as a student in 1962. Beginning his career with stage design and then as a consultant designer with the Handicrafts and Handloom Association of India, he soon settled upon what he loved best, painting. Seminal influences, the works of masters such as Arshil Gorky, Roberto Matta, S.P. Palsikar and Tagore, and the indelible impressions of the cities of Kolkata and Banaras provided the impetus to his early works. He added his understanding of theatre to create and explain his visual imagery, especially focusing on the eyes. His forays, both in the outer world and the interior landscape, have led him to explore varied dimensions of the relationships between man and nature, highlighting their polemical and often anguished slant. The intense colors and energetic brush strokes in his canvases provoke the viewer into awareness. Affirming that the organic elements of nature exude a powerful energy, he says that the flower is one of the most impressive forms in nature, subsuming within it the seemingly contradictory forces of sexuality and spirituality. From his first solo exhibition of graphics and paintings in Ahmedabad in 1968 to numerous group and solo shows at prestigious galleries in USA, UK, Holland, Italy, Germany, France, Dubai, etc., Shri Parekh has placed his artistic stamp worldwide. Two books and a film, Dvitya, on him and his wife, Madhavi, have documented the oeuvre of this artistic couple. A dynamic counterpoint to Manu Parekh is Madhavi, with her own distinctive style and vision. In a career spanning 5 decades, Madhavi Parekh has exhibited in almost 100 solo and group shows in India and at art centers internationally. Madhavi Parekh has a delightful, irrepressible spirit of the self-taught artist, unfettered by the impositions of formal training, though she acknowledges the influence of her artist husband and modernist painters. Memories of childhood spent in rural Gujarat, interspersed with fantasies, folklore, and myth, spread across many of her canvases. She asserts that life, the vibrancy of the things that surround her, and an appreciation of ethnic floor designs, wall decorations, and embroidery all coalesce in her work. She lets her creative energies flow, never pre-planning her compositions, but simply threading together her diverse encounters with the myriad hues of life. So one can see dotted lines, reminiscent of running stitches, weaving rural India, the skyscrapers of American metropolises, the serene mountains of Bhutan, and the lives of people, particularly women, across her canvases. To label Madhavi Parekh's work as tribal or folk art would be limiting the expanse of her artistic output. Significant amongst her repertoire is a series of works on Christianity, what curator Alka Pandey calls a cross-cultural translation of biblical stories, where the miracles and myths of Hinduism and Christianity merge. Christ's Last Supper, therefore, is an Indianized, folksy reinterpretation, a witty, distinctive departure from Da Vinci's classical Renaissance style. In Madhavi Parekh's canvas, the eyes are wide, the figures are symmetrical, with a smiling sun, moon, and colorful curtains in the backdrop. Ladies and gentlemen, as we compose ourselves for this evening's artistic feast, may I request you to please ensure that your mobile phones are in silent mode. Thank you. Good evening, friends. We have come to present this wonderful artistic couple in front of you after a gap of about 3 months. Last time we had K.G. Subramaniam's exhibition and Dr. Alka Pandey's introduction to him. Now
with this sixth version of the Chandigarh Arts and Heritage Festival, in which there were a lot of things happening in the city. Chandigarh Sangeet Natak Academy presented something at the Tagore Theatre. It was a five-day affair. And Sahitya Academy also had Mark Tully and Wasim Barelvi at the UT Guest House. And we, from the Chandigarh Lalit Kala Academy, started a workshop a bit late on the 12th, which was supposed to be on the 10th, at a five-day art workshop in which we always invite a senior artist from anywhere in the country and present an opportunity to young upcoming artists of the city to learn under their tutelage or under their guidance or under their watchful eye the intricacies of the art of painting or drawing. This time we had nine young artists. Unfortunately, it is rather unfortunate that there is a dearth of upcoming young artists in this city, especially in the field of painting. We really had to struggle hard to look for, although we had a slot for 10, but you could barely, you know, select nine. So these nine young artists have been working under their guidance for the last 3-4 days. And it has been such a wonderful experience in which both Madhaviji and Manuji have shown what a real trained and committed and passionate artist can do to the young minds, not only in terms of showing the technicalities of the art of painting or creativity, but also to kind of, you know, bring them to a point where they start thinking about themselves, what to paint, what not to paint, why to paint, or why, what to exclude, what not to exclude, and what to include, all those kind of questions which most of the art colleges these days, unfortunately, just pass by. They merely kind of, you know, focus on the technicalities or the formalities of learning art in terms of how to apply colors, or but they do not really train their minds. They do not make them see. Basically, what you see, what you experience, what you observe, that's what you paint or what you envision. So envisioning is most important. Dreaming is very important. Imagining is very important. Trying to figure out what is happening around you in this world and trying to reflect upon that is very important, which unfortunately these days in most of the art colleges is become a thing of the past. But this is what exactly both these art artists have been emphasizing upon during all these days. And I'm so glad and so happy and so thankful to both of them. They have so passionately, in fact, the workshop is supposed to be concluding at 6, but they keep on, you know, once they are on, it's just very difficult to stop them because the students are also so engrossed and so committed and dedicated in learning. It really, you know, kind of forces them also to bring their best, give their best. Thank you so much, Manuji and Madhviji. Now I invite both of you to kindly come on the stage and present your works. Thank you. Sir, कुछ ये program शुरू करे उसके पहले मैं जो मेरे 3-4 दिन से reaction है वो मैं बोलना चाहूँगा कि आज अभी जो हो रहा वो एक इतना कमाल का हो रहा कि जो आर्टिस्ट जनरली बैठ के स्टूडियो में काम करते हैं उनका जो एक इंस्पिरेशन होता है वो उस एरिया में घूमते हैं, मगर जो एक देखने वाला वर्ग है उनका क्या रोल होता है या उनका हमारे बारे में क्या रोल है वो समझ में नहीं आता. ज़्यादा से ज़्यादा एक एडवांटेज होता है एग्जीबिशन के टाइम, मगर इस तरह से ये प्रोग्राम में आना, ये मुझे लगता है कि मैं 10 साल पहले कुछ एक स्टूडेंट के साथ प्रोजेक्ट किया था और ये उसके बाद पहली बार ये इस तरह का हो रहा. और फिर स्लाइड शो इस तरह के ऑडियंस के सामने होना कि ताकि जिनको इंटरेस्ट है जानने में, और आर्टिस्ट की बहुत कुछ बातें बिल्कुल ऐसे ही एक लोगों को समझ में नहीं आती कि कहाँ से इंस्पिरेशन आता, क्या इंटरेस्ट होता, क्या क्या दूसरी बातें काम करती होगी, सिर्फ वो ड्रॉ करना और पेंट करना उसके सिवा भी. तो ये सब बातें इस तरह का फंक्शन होने से ही आदमी, मैंने आर्टिस्ट खुद बोल सकता है और उनको सुनने वाले भी लोग होते हैं. सेम वे लास्ट 3 दिन से जिस तरह से हम स्टूडेंट से बात कर रहे हैं तो वो भी एक बहुत ही अच्छी एक बैरियर टूट जाती है कि
स्टूडेंट्स के लिए हम बड़े सीनियर आर्टिस्ट है, हमारे लिए बिल्कुल वो नवशिक्षा लोग है, वो तोड़ के दोनों मिल के कुछ बात करें, अपने अपने प्रॉब्लम्स की बात करें, या स्टूडेंट सिर्फ उनकी प्रॉब्लम की नहीं मगर हमारे भी प्रॉब्लम थोड़े से सुने कि मैंने होल कैरियर बिल्डअप करने के लिए या काम बिल्डअप करने के लिए कहाँ से क्या क्या चीज़ें होती है। तो सबसे अच्छा मौका लास्ट 3 दिन से इस चीज़ का मिला और आज तो काफ़ी बड़ा ऑडियंस के सामने बात करने का। तो ये बोल के हम शुरुआत करते हैं, मैंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन इस तरह का है कि मैं जेजे से पढ़ा हुआ हूँ और 62 में मेरे ख्याल से मैंने डिप्लोमा पूरा किया और उसके बाद अभी तक कुछ अलग अलग ढंग से स्ट्रगल करी है और आर्टिस्ट की थोड़ी सी स्ट्रगल ज़रा टफ रहती है क्योंकि हमारे ज़माने में तो इतनी कुछ पॉसिबिलिटियाँ नहीं थी। लकीली यंगर जनरेशन को अभी बड़ा अच्छा एक एडवांटेज मिला है कि कुछ एवेन्यूज ओपन हुए हैं, मगर यंगर जनरेशन को हमारे टाइम की एक थोड़ी सी बातें की समझ होनी चाहिए और हमें इनकी पॉसिबिलिटी की, तो वो दोनों मिला के कुछ सोचते हैं तो काफ़ी एक लेवल का एक डायलॉग बनता है, एक दूसरे के लिए अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है और एक जो ख्वाहिश है कि ये मॉडर्न पेंटिंग जो हम बरसों से आज कर रहे हैं तो उसका एक बहुत बड़ा एक लार्जर ऑडियंस बने, लोग और इंटरेस्टेड हो। हमारे जो हमारी खुद की संस्कृति है और हमारे जो फेस्टिवल्स वगैरह है तो हमारी जो एक रूटेड आर्ट है वो तो कहीं जुड़ी हुई है, मगर ये जो मॉडर्निटी की बातें हैं और जो मॉडर्न आर्ट प्रैक्टिस इसमें आई है तो उसके अपने क्या क्या रास्ते ओपन हुए हैं वगैरह बातें करने का मौका जो मिल रहा। तो मेरी कुछ 62 से अभी तक की एक जर्नी है। बॉम्बे में मैं 3 साल रहा, जॉब किया, पढ़ा हूँ, उसके बाद जॉब किया है, फिर मैं कलकत्ता में 10 साल रहा हूँ, उसके बाद से मैं दिल्ली में हूँ। मुझे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ये लगता है कि हिंदुस्तान में सबसे इंटरेस्टिंग बात है आप हिंदुस्तानी बन के कोई भी कम्युनिटी के साथ मिक्स हो सकते हो, इतने इतने कॉन्ट्रास्ट एंड कॉन्ट्रडिक्शन है। और मैंने हम गुजरात के होते हुए भी कभी ऐसा मन नहीं रहा कि गुजरात में जाके ही रहे, और इतने अलग अलग जगह रहने से और फिर मेरी जो जॉब थी बीच में गांव में काम करने की, तो मैं कोई भी स्टेट के गांव में बिल्कुल कंफर्टेबली बात कर सकता था, रह सकता था, वहाँ की सभ्यता के बारे में कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं होती थी और मैं सक्सेसफुली काम कर सकता। तो जो मैंने एक जरूर मज़ा लिया है अभी तक का कि हिंदुस्तान में इतनी वैरायटी को एंजॉय करना, भाषा मैंने भाषा के सिवा कल्चर पूरा, खाना पीना, तो ये मुझे लगता है कि हिंदुस्तान की बहुत बड़ी देन है कि और हमारा जो पॉपुलर कल्चर है वो भी इतना इंटरेस्टिंग है। तो इस सब बातें की कॉन्शियसनेस है और उसको हो सके इतनी प्रैक्टिस में लाने की थोड़ा एफर्ट है। माधवी के बारे में मैं बताऊं कि माधवी का कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं है, मगर शुरू में उसने जब हम साथ में रहने लगे तब मैं म्यूजियम्स में शोज में ले जाता था, कुछ बातें करता था और खास करके आर्टिस्टों के जीवन की बातें बड़ा सिंप्लीफाइड करके बोलता था और उसमें भी पॉल क्ले के बारे में। तो पॉल क्ले एक जर्मन पेंटर ऐसा था कि वो ऑलमोस्ट, मैं उनको उस जमाने में एक सेंटेंस बोला था कि ही वॉज लाइक ए गांधी जी, माने वो सारा दिन काम करके शाम को कितने वो छोटे छोटे बहुत काम करते थे, तो सब काम को एक रजिस्टर बनाना, उसमें साइज लिखना, फिर उसके टाइटल देना, फिर उसके मीडियम के बारे में वगैरह नोट्स करना। तो ये सब माधवी गांव से है और फिर उसके पिताजी हेडमास्टर थे गांव के, फ्री एक क्लिनिक चलाते थे, तो उसका जो एक्सपोजर था उसको बिल्कुल सूटेबल बातें मैं उस जमाने में करता था। शादी के बाद ही उनको बच्चा हो गया तो लिली क्ली उनकी पत्नी
म्यूजिक के क्लास देने बाहर जाती थी और वो खुद घर में रह के बच्चे को भी पालते थे और काम भी करते थे, इवन बाहर लैंडस्केप करने जाते थे तो वाटर कलर का कुछ ही, और अपने बच्चे के लिए कुछ खिलौना भी बना के लेके जाते थे। तो ये बिल्कुल गांधीन स्टाइल की बातें थी और मैं उसको बिल्कुल इस तरह से बोलता था। अब वो काम किया होगा या क्या पता नहीं, एग्जीबिशंस में जाते थे तो शायद मुझे उस तरह का एक ईगो नहीं था कि मैं आर्टिस्ट हूँ, ट्रेंड हूँ वगैरह। तो कुछ बातें क्वेश्चन किया तो आराम से बातें थी होती थी। इसमें शायद कभी कुछ इस तरह का हुआ होगा कि उसने एक टाइम मुझे सीखने का इंटरेस्ट बताया और वहाँ से फिर मैंने पॉल क्ले की पेडागॉजिकल एक्सरसाइज है तो वो जब पॉल क्ले ने अंत में एक बाहुआस करके बहुत बड़ी स्कूल खुली थी जिसमें अलग अलग डिसिप्लिन के लोग एक साथ इकट्ठा पढ़ाने लगे थे, तो वो जब उन्होंने ज्वाइन किया तो स्टूडेंट से बात करने के लिए, स्टूडेंट को अपनी बातें समझाने के लिए उन्होंने पूरी एक किताब बनाई थी जिसका नाम है थिंकिंग आई। तो उसमें किस तरह से ड्रॉ करते हैं, किसको लाइन बोलते हैं, किससे शेड बनता है, टोन बनता है, तो उसमें से थोड़ी सी मैंने एक्सरसाइज उनको दी थी और मैंने बताया था कि मैं इसमें सिखाने वाली बात कुछ नहीं है, एक छोटी सी दो चार एक्सरसाइज है और करना बाकी आपको है। तब कुछ पता नहीं था कि इस तरह की एक कहानी होगी, मगर जिस तरह से मैं माधवी को गांव में देखता था और जिस तरह की पर्सनालिटी थी, और अभी आगे जाके तो मैं गांव में औरतों के साथ काम करके देखा, तो मेरा एक सबसे बड़ा अनुभव ये है कि ये गांव की औरतें हैं वो बहुत ही कमाल का, उनका एक अपनापन होता है, एक अपना मिजाज होता है और उनका एक अपना कॉन्फिडेंस भी होता है और बड़ी उनकी अपनी इंस्टिंक्ट कमाल की होती है कि उनको पता है कि क्या करना और क्या नहीं करना है। तो थोड़ा सा ये अनुभव बाद का, जो लगभग मैं 8-10 स्टेट में गांव में काम कर चुका हूँ तो वहाँ की औरतों के जो अनुभव हुए हैं तो ये सब अभी जुड़े हुए मिलते हैं, क्योंकि माधवी ने अपनी तरह से काम करके दिखाया और मेरा वो अनुभव था कि अगर उनको कुछ करना है तो वो लोग करके दिखाते, उनके एक बड़ी स्ट्रॉन्ग सी एक इंस्टिंक्ट होती है। तो कुछ एक्सरसाइज के बाद ही सडनली उसने वो एक्सरसाइज को बाजू में करके, क्योंकि वो गांव की थी तो स्क्वायर को चार पैर लगा के, पूंछ लगा के, हेड लगा के कुछ उसको एनिमल बना दिया। हाँ, और इस तरह से आस्ते आस्ते एक फैंटेसी शुरू हुई और वो कुछ पूरे एक आध डेढ़ साल का काम है तो इट्स फुल ऑफ फैंटेसी। और मुझे तब लगा के शायद इसमें आर्ट करने की पॉसिबिलिटी है और उनकी खुद की भी इच्छा थी, तो बाद में वो लगे रहे और आज तक हम दोनों साथ में हैं। और अच्छा, उन्होंने ये किया कि नेशनल अवार्ड उनको पहले मिला है, मुझे बाद में मिला, तो एक अच्छा सा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट है कि, और बाद में जो लास्ट में एक बाजू से जैसे माधवी है तो दूसरी बाजू में गंगा देवी जैसी मधुबनी के आर्टिस्ट के साथ काम किया है, तो एक अलग एरिया जहाँ मुश्किलें हैं उसके बीच में भी काम करके निकल आना। मैं जैसे अभी थोड़ा सा माधवी के ऊपर बोला तो एक दूसरा जो अनुभव है गंगा देवी का है कि गंगा देवी मैंने बिल्कुल उनको कुछ बच्चा नहीं हुआ होगा तो लोगों ने, आसपास वालों ने एडवाइस किया, उनकी दूसरी शादी होगी और तब से वो उनको घर से निकाल दिया गया। वो औरत ने बिल्कुल पेंटिंग से अपने आप को इतना उठाया कि मुझे याद है करके काम करते समय एक दिन मैं और गंगा देवी साइकिल रिक्शा में मधुबनी टाउन से उनका गांव रसीदपुर जा रहे थे तो पूरी कहानी बता रहे थे कि दूसरी शादी कर ली, कैसे घर से निकाल दिया और अब उनको 2-3 बच्चे हुए हैं तो किसी से कहलवाएंगे कि अब बंद करो नहीं तो गुंडे हो जाएंगे, और वो दोनों बच्चों को पढ़ाती लिखाती थी। और जब हम गांव में वहाँ पहुँचे
तो वो दूसरी पत्नी भी बिचारी वहाँ थी, तो वो भी मुझे इशारे से बताया कि वो है। वो पूरा रास्ता गंगा देवी गुजर जाने के बाद, उनका गंगा देवी मार्ग नाम है, तो सोचो कि सेम औरत बाद में लंदन जाती है, न्यूयॉर्क जाती है, जापान में एग्जिबिट करती है, पद्मश्री मिलता है। तो एक जो कमाल का, और उनके पत्नी से, पति से उनको जो एक अंदर से गुस्सा होगा, तो उनको जब मास्टर ट्राफ्समैन का अवार्ड मिला, तब गवर्नमेंट की तरफ से ट्यूबवेल देते हैं, तो सामने ही रहने वाला पति बोले हमने 16 साल से आज तक अभी उनका मुंह नहीं देखा। जब वो कहीं कुएं पर आते हैं तो सिर्फ पैर देखते हैं और वो अपना घूमटा खींच लेते होंगे। तो इस तरह का स्टेमिना, इस तरह का माने कॉन्फिडेंट अपने आप में, और ऐसे मैंने काफ़ी उस तरह के क्राफ्ट वुमेन के साथ काम किया है। और मैं फिर हमेशा मजाक में बोलता हूँ कि एक तो घर में ही है, तो ये छोटी सी हम दोनों की इंट्रोडक्शन है, अभी काम देखते हैं। ये मेरा काम है, फिफ्थ ईयर स्टूडेंट है तब का काम है, ये मैंने सिंबल के लिए बीच में रखा है कि इस तरह का जे स्कूल ऑफ आर्ट का सिलेबस इस तरह का था कि आपको मिनिएचर पेंटिंग भी कॉपी करना है वगैरह, तो उस दिशा में ये पहला काम। ये मेरी एक हेड सीरीज है, ये जो हेड सीरीज पहले गई थोड़ा सा स्कैटर्ड है, मगर जो मैं, मुझे हिंदुस्तान में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात ये है, और एक दिन हुसैन साहब ने ही बताया था कि आप इतनी भीड़ में इतने फेसेस दिन में क्रॉस करते हो, जनरली आप देखो तो आप 100 किस्म के एक एक्सप्रेशन, 100 किस्म के लोग, 100 किस्म की सिचुएशन आपको क्रॉस करती है। तो जब मेरा, मैं हेड सीरीज जब भी बीच बीच में, और मैं थोड़ा स्कैटर्डली काम करता, कभी लैंडस्केप भी किया, कभी हेड्स भी किए, तो और इसलिए इवन काम दिखाने का भी ढंग थोड़ा सा ऐसा ही है, मगर हेड सीरीज जब करता हूँ तो मुझे बिल्कुल उनके एक्सप्रेशन पेंट करने की आदत है। और इस सीरीज का ये काम जो है वो थोड़ा सा मैं वायलेंस के ऊपर काम किया था। मैं एक बार, पहली बार और एक ही बार मैं कुछ रेस कोर्स में देखने गया कोई दोस्त के साथ, तो मैंने देखा बीच में जो एक एम्बेसडर कार घूम रही थी उसके ऊपर एक बहुत बड़ा कैनवास का रोल था, और आई बीइंग ए आर्टिस्ट मुझे लगा कि एक यहाँ कैनवास का रोल कैसे घूम रहा। तो थोड़ी देर में पता लगा कि पहले तो बड़ा एग्जीबिशन हुआ, बहुत पावरफुल हेड्स घोड़े घूम रहे थे, और उसके बाद मैच शुरू हुई, और मेरे ख्याल से दूसरे ही मैच में मेरे सामने ही मैंने एक घोड़ा गिर गया और वो आदमी भी नीचे था। तो मेरा दिमाग बिल्कुल, अब मैच तो चालू रहा, जिनको जो बेट लगानी हो सबका दिमाग उधर, मेरा दिमाग उधर कि क्या हुआ उधर। थोड़ी देर में वो एम्बेसडर कार आ गई, उसका जो कैनवास का रोल था वो लेके दो आदमी खड़े रह गए आगे। 20 मिनट के बाद मैंने देखा है, जब उन्होंने रोल हटाया वहां घोड़ा नहीं था। उन्होंने तुरंत ही, वो लोग देखते हैं कि अगर उसकी ज़्यादा इंजरी होगी तो तुरंत शूट करके ऊपर मिट्टी डाल के, तो दैट वाज अ शॉकिंग टू मी। तो उसके बाद मैंने एक एनिमल सीरीज की है, और स्पेशली फॉलिंग हॉर्स करके भी कुछ काम किया था। तो एक एनिमल के फेस पे भी इस तरह की सेम एक्सप्रेसिव सिचुएशन बनाना, दैट वाज द सिंपल इंटेंशन। ये है जब मैं कुछ, मुझे हमेशा एक पीरियड के बाद काम बदलने की आदत होती है, आई बिकम सस्पिशियस कि ये काम अब बहुत अच्छे होने लगे तो फिर कुछ नया, तो कुछ मैंने अपने आप को एक रियलिटी से जोड़ने का कुछ डिसाइड किया था,
और उसी दरमियान में एक जो भागलपुर ब्लाइंडिंग्स का एक इंसिडेंट बना था, तो मैंने कुछ उस पर काम किया था और उसी समय में फिर बनारस गया था और बनारस के लैंडस्केप शुरू किए थे। तो ये ब्लाइंडिंग के कुछ दो तीन इमेजेस है, इसमें से ये एक सा है कि किस तरह का एक्सप्रेशन होगा, किस तरह की सफरिंग होगी, और मैंने पूरा टाइटल दिया था मैन मेड ब्लाइंडनेस। इसके बाद जब बनारस की भागलपुर की सीरीज करी, तो साथ साथ में उसी समय उसी दौरान में बनारस गया था और मुझे कुछ जो नया काम करना था कि कुछ लैंडस्केप वगैरह, तो लैंडस्केप का काम और बनारस का की इन्फ्लुएंस में सबसे इम्पोर्टेंट एक इन्फ्लुएंस जो मुझे मेरे काम में है वो फ्लावर्स की है, क्योंकि मुझे लगता कि फ्लावर्स बहुत ही एक ड्रामेटिक उनकी जर्नी होती है। वो एक दिन हो तो भगवान के सर पे होते हैं या कंधों पे माला बन के होते बैठते हैं या पैरों के सामने होते, पर उनकी जर्नी वो दो या तीन दिन की होती है। चौथे पांचवें दिन आप देखो तो मुरझा भी जाते हैं, लोगों के पैर भी पड़ते हैं या नदी में कीचड़ वगैरह के साथ बहा दिया जाता। तो एक एरिया मुझे हमेशा इंटरेस्टिंग लगा, तो मैं काफ़ी एक ऑर्गेनिक ऑलमोस्ट इट्स एक सीरीज भी करी थी कि फेसेस ऑफ फ्लावर्स के दे मस्ट बी रिएक्टिंग वेरी ह्यूमनली। तो अगेन काफ़ी एक ऑर्गेनिक कुछ एक फ्लावर्स के और स्टिल लाइफ बनाने की कोशिश की थी। ये पूरे बनारस के एक्सपीरियंस में एक लैंडस्केप है, साथ साथ मेरा जो मैं कलकत्ता भी रहा हूँ और कलकत्ता से शुरू हुई है कि एक ह्यूमन बीइंग में विश्वास, माने उस तरह के क्राउडेड एरिया में ह्यूमन बीइंग जिस तरह से स्ट्रगल करते हैं, जिस तरह से उनको, और कलकत्ता में खास मैं 10 साल रहा हूँ तो एक ह्यूमन सिचुएशन के बारे में मैं काफ़ी इन्फ्लुएंस होता था कि किस तरह से इनकी टेनासिटी होती है, कैसे वो आदमी अपनी सिचुएशन में हो सके इतना कम कॉम्प्रोमाइज से काम कर लेता है। और मैंने देखा है इस तरह के कि कुछ ऐसी सिचुएशन होती है कि ह्यूमन माइंड है उनकी टेनासिटी बहुत कमाल की होती है। तो तब से एक ह्यूमन एक ऑर्गेनिक एरिया पे एक लेवल का फेथ मुझे काफ़ी इम्प्रेस करता था। कलकत्ता की जो एक कमाल की टफ लाइफ लगती थी, हमने बांग्लादेश पीरियड देखा, नक्सल पीरियड देखा, और इस सब के बीच में मैं हमेशा देखता था कि एक फेथ का जो एरिया था, जब दुर्गा पूजा आती थी तो सब कुछ मैंने सब पॉलिटिकल ये शांत हो जाता था और पूजा के 9 दिन बिल्कुल कलकत्ता कुछ बदल जाता था। तो मुझे हमेशा एक लगता था कि कहीं एक जगह आदमी कुछ भी हो मगर उनको एक फेथ की जरूरत होती है और वो फेथ के सहारे ही आदमी अपनी जिंदगी आगे बढ़ाता है। जो ये अनुभव इस तरह की चीज़ें मुझे बाद में दिल्ली आने के बाद जब थोड़ी सी प्रॉब्लम होने लगी काम के लिए इंस्पिरेशन की, तो मैं कलकत्ता बनारस जाना शुरू किया और फिर बनारस में लैंडस्केप रिचुअलिटी वगैरह में इंटरेस्ट आया। ये पेंटिंग पूरा जो एक लेवल का एब्स्ट्रैक्शन है हमारी रिचुअलिटी का, फ्लावर्स फेथ ये सब चीज मिला के मैं उसको मॉडर्नली कैसे आप हैंडल कर सकते हैं उसका एक ये पूरे बनारस लैंडस्केप की शुरुआत है कि जहां प्रेजेंस ऑफ फ्लावर्स
again it's a still life. बनारस मेरे लिए सबसे ज्यादा इंस्पायरिंग सिटी रहा कलकत्ता के बाद, और मैं कुछ 79-80 में पहली बार बनारस गया, तो पहली विजिट में मुझे कमाल का शाम होते ही एक आकाश के रंग, फिर उसके रिफ्लेक्शन पानी में, और फिर बीच में सब कुछ डार्क हो जाने के बाद जैसे अंधेरा हुआ तो छोटे छोटे पॉकेट से मंदिर में से लाइट, आरती के आवाज वगैरह, एक कमाल का एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस मैंने पहली ट्रिप में मुझे देखने मिला था, और उसके बाद मैं रेगुलर जाता हूँ, तो बनारस ने मुझे आज तक कहीं थकाया नहीं है, मैंने उससे बहुत कुछ चीजें सीखने मिली, और स्पेशली एक फेथ का, और वो फेथ भी बाकी के रिलीजन के ऊपर भी ऐसा लगता है कि एक कमाल का जो एक मंदिर में जाके एक स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस होता है, एक गुरुद्वारा में जाके होता है, चर्च में जाके होता है, मस्क में जाके होता है, तो मुझे लगता है कि कॉमन मैन के लिए वो फेथ जरूरी है, और वही फेथ के सहारे वो लोग अपनी जिंदगी बिताते हैं, तो फेथ जब आप मंदिर गुरुद्वारा चर्च में जाते हो तो उनका एनवायरमेंट ही ऐसा है कि आप अपने आप में बहुत छोटे हो जाते हो, और मैंने क्रिएशन आपके लिए मैंने जो नेचर है वो बहुत बड़ी हो जाती, या कोई और एक फोर्स है उसको आपको जरूर मैंने एक विश्वास बनता है आपका, मुझे लगता है वो सब चीज़ें पेंटिंग में आनी चाहिए, मैंने ऑलमोस्ट पेंटिंग में एक जागृत क्वालिटी होनी चाहिए कि आपको एक लेवल का फेज पैदा करे, मैंने फ्लावर्स उनकी ट्रीटमेंट, मैंने एक आकाश का कमाल का एक स्पिरिचुअल एक्सप्रेशन, उसका एक रिफ्लेक्शन, फिर जैसे मुझे बनारस में कुछ टाइम के बाद लगा कि यहाँ तो बनारस को सिटी ऑफ लाइट बोलते हैं, मगर वहाँ मुझे अनुभव हुआ कि वहाँ दो किस्म की लाइट है, एक बाजू गॉड मेड लाइट है और एक बाजू मैन मेड लाइट है, तो गॉड मेड लाइट नेचर के हिसाब से, ऋतु के हिसाब से, टाइम के हिसाब से, कमाल का जो ऑलमोस्ट आपको अनरियलिस्टिक लगे इस तरह के कलर्स मिलते हैं देखने, और फिर उसके रिफ्लेक्शन, और मैन मेड है वो उसी समय मैंने अपने मंदिरों वगैरह में जो श्रृंगार करते हैं, जिस तरह का लाइट है, जिस तरह का कलरफुल क्वालिटी क्रिएट करते, तो इट्स अ कॉम्बिनेशन दोनों के बीच में, और वो चीज़ को ही पिक्टोरियली कैसे लाना वो फिर मेरे लिए एक चैलेंज है। अब देखेंगे सब जगह एक लाइट का एक्सपेरिमेंट ज्यादा है। एक बनारस लैंडस्केप में एक जीत भी है कि एक इंडियन लैंडस्केप हमारे इधर उसका कुछ ऐसी ट्रेडिशन बहुत बनी नहीं है, रविंद्रनाथ ने बहुत कमाल के काम किए हैं, और लैंडस्केप एक ऐसा होता है, मुझे याद है कि एक बार शांति निकेतन में मैं और श्यामल दत्ते, अंधेरा हो गया था, हम खाना लेने के लिए निकले इन लोगों के लिए, तो बिल्कुल ब्लैकआउट हो गया था, पर आपको तब तजुब लगता है कि जो रविंद्रनाथ जो पेंट करते हैं ट्री, ऑलमोस्ट वो वहाँ था, मैंने उस तरह की ही लाइट, तो उन्होंने एक लेवल का कमाल का एक जो लोकल आमने सामने जो रियलिटी है उसको यूज़ किया था, तो एक मन में था कि और इस जो एरिया है बना लैंडस्केप का
उसको आगे बढ़ाना चाहिए और उसको कहीं एक जगह कनेक्ट करना चाहिए। खास करके रविन्द्रनाथ के बाद सूजा वगैरह ने कुछ लैंडस्केप किए हैं, राम कुमार का लैंडस्केप है, काफ़ी एक लेवल का एब्स्ट्रैक्शन है, परमजीत ने एक लेवल का नेचर यूज़ करके पेंटिंग को एक पेंटिंग का हुदा दिया है लैंडस्केप को। वो साथ साथ मुझे एक मन था कि और एक एक इंडियन आइडेंटिटी यूज़ करके कुछ किया जाए। तो जब मैं पहली बार बनारस गया तो मेरे दिमाग में रविन्द्रनाथ के काम थे और सूजा का एक रेफरेंस था। सूजा मुझे काफ़ी पावरफुल पेंटर लगते हैं और मैं उनको बड़ा इज्जत से देखता हूँ, अच्छे दोस्त भी थे। मगर सूजा ने एक जगह लिखा था, वो कोटेशन दिमाग में लेके गया कि जब मैं खुद लैंडस्केप करता हूँ तो चर्च का फॉर्म ले लेता हूँ लंदन से, ट्रीज ले लेता हूँ पेरिस से, बोट्स ले लेता हूँ एम्स्टरडम से, और इसको इकट्ठा करके लाइक ए स्टिल लाइफ वो सजा के एक पावरफुल ये बनाते होंगे। तो मुझे लगा कि ठीक इनके रिवर्स, मैं बनारस जाके एक पर्टिकुलर जगह का आइडेंटिफिकेशन क्रिएट करूँगा, तो एंड दैट कैन बी चैलेंजिंग। तो वो एक दो ये रेफरेंस दिमाग में लेके मैं पहली बार बनारस गया था और अभी तक उसका इंस्पिरेशन मिलता ही आ रहा। ये दोनों सबसे पुराने काम है। ये कि मैंने काफ़ी लंबी मैंने 12-12 फिट के काम है और ख़ास करके इसके रेफरेंस में मैं एक बार म्यूजियम ऑफ मॉडर्न आर्ट न्यूयॉर्क में था तो एक सोफे पे बैठ के देख रहा था तो एक कमरे की दीवार पे वाटर लिली था काफ़ी लंबा और एक दीवार पे जैक्सन पोलॉक का काम था। तो मुझे पहली बार ऐसा ये लगा कि एक पूरा नेचुरलिस्टिक ऑर्गेनिक काम है और एक पूरा ऑर्गेनिक मगर फिर भी मैकेनिकल टेक्निक से किया है। तो कुछ एक मन किया कि दोनों को मिला के कुछ हो सकता है कि नहीं, तो मैंने कुछ फिर लाइक वाटर लिली लंबा एक स्केल लेने की कोशिश करी तो कुछ पूरी एक सीरीज बनाई थी। ये कुछ 4 फीट 12 फीट का पेंटिंग है, आगे वाला भी इतना ही बड़ा था, ये ऑलमोस्ट 16 फीट का काम है और उसमें अलग अलग बनारस की जो सिचुएशन देखी है वो मैंने लाने की कोशिश की है, कभी सनसेट कभी सनराइज। ये सब चीज़ें वहाँ मैं खाली घूमता हूँ घाटों पे और हो सके तब इतना छुपके से जाता हूँ ताकि कोई स्टूडेंट वगैरह को भी नहीं मिलता, BHU भी नहीं जाता। तो एक लेवल का जो अनुभव है कुछ आप देखो और फिर उसको एक रियलिटी को मेरा कुछ रिएक्शन और उसको फिक्शनलाइज करके क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ।
ये जो दो चार काम देखे उसमें एक लेवल का रोलर से कलर हैंडलिंग किया है, ताकि जो पहले मैंने बोला कि पलक का एक टेक्निकल मैकेनिकल एक टेक्निक, और उसके बाद आप कैसे उसको सेम लैंडस्केप के फॉर्म में ला सकते हो। काफी एक्साइटमेंट टेक्निक थी, रोलर पे महंगा भी काफी पड़ता था, इतने कलर चढ़ते थे, मगर एक कमाल की रॉनेस आती थी और बड़ा एक ड्रामेटिक। ये मेरा बिल्कुल रिसेंट काम है और इसमें मैंने कलर से काफी एक्सप्रेस करने की कोशिश करी है, तो और एक लेवल की ज्योमेट्री एंड ऑर्गेनिक फॉर्म दोनों को पंच करने की, क्योंकि वहां बिल्कुल आप घाट देखो तो उसका लंबी लाइन तक बने बिल्कुल ज्योमेट्री है, और उसके बीच में द होल ह्यूमन एक्टिविटी बिल्कुल ऑर्गेनिक वे से चलती है, तो ये दोनों को, और फिर वो कमाल का मंदिरों में से एक लाइट और कमाल का स्काई वगैरह जो एक अनुभव होते उसको। मेरा भी बॉम्बे में बड़ा शो हो रहा तो ये सब काम उसमें होंगे। ये सब पेंटिंग 12-12 फीट 15 फीट के लंबे हैं। आप देखेंगे लाइट्स वगैरह और कलर्स का जो मजा है। ये लास्ट शो में मैंने कुछ फ्लावर के साथ एक्सपेरिमेंट किए थे, तो ये कुछ काम है इसमें, एक सीरीज ऑफ फ्लावर्स फ्रॉम हेवन। ये लास्ट कुछ तीन काम है जो मैंने एनलाइटेड स्टोन करके, बनारस में एक अद्भुत सा एक्सपीरियंस होता था कि जहाँ तहाँ शिवलिंग के जो प्रेजेंस है पत्थर की, और ये माना जाता है कि हमारे वहाँ तो एक पत्थर के ऊपर थोड़ा एक तिलक लगा लो, दूसरा आदमी वहाँ एक फूल रख के जाएगा, और
चार पांच दिन में वहां लोग इकट्ठे हो जाते। तो एक जो बेसिकली वी आर गॉड फियरिंग कंट्री, और उसकी जो एक कमाल की सब लोगों की इंस्टिंक्ट है, उसमें मुझे बहुत ही मैंने एक इंटरेस्ट है। तो वो एनलाइटेड सोल करके मैंने एक सीरीज करनी भी है, मुझे उसकी ये शुरुआत है। ये काफी 16 फीट बड़ा काम है एनलाइटेड सोल करके। मैं इस हिसाब से नैरेटिव आर्टिस्ट नहीं हूँ, तो कुछ कहानी नहीं होती इस तरह के, जो आसपास की बातें जो एक्स्ट्रा कर रहा हूँ, ये सब एक वो जो अनुभव है उसको फिर एक पिक्टोरियल लेवल पे लाने का एक एफर्ट है। तो इसलिए मैंने इस पेंटिंग में कुछ कहानी बोलना मुश्किल था, तो मुझे लगा कि आप थोड़ी सी मेरी बातें सुनिए और थोड़ा मेरा काम देखिए, तो कहीं एक कंक्लूजन पे आप जरूर मैंने वो काम एक लेवल तक पहुंचाएगा। अच्छा, माधवी का अब इसमें देखेंगे, माधवी को फोक आर्टिस्ट नहीं बोलेंगे क्योंकि फोक आर्टिस्ट परंपरा से आता है और वो आगे का जनरेशन ने जो किया उसी को एक रिपीट करके। और थोड़ा माधवी को मैं हमेशा बोलूंगा कि एक कंटेम्पररी पेंटर, ए मॉडर्निस्ट वर्किंग फ्रॉम ए रूरल सेंसिबिलिटी। तो वो जो एक अनुभव हुआ है, और मुझे लगता है कि हिंदुस्तान में उस एरिया में बहुत कम काम हुआ है। हमने हिंदुस्तान इतना बड़ा खेती प्रधान होते हुए भी, इतने विलेजेस होते हुए भी, मॉडर्न आर्ट में मेरे ख्याल से, ये मेरी एक अंदर की एक कंप्लेन भी है और बरसों से मैं उस दिशा में काम भी करता हूँ, और शायद माधवी उसी दिशा में काम करती है इसलिए मेरा बहुत बड़ा सपोर्ट भी है। मगर हमारी जो रूरल सेंसिबिलिटी है और उसमें जो एक लेवल की ताकत है, फिल्मों में यूज़ हुआ है, मैंने थिएटर में अच्छी तरह से हुआ है, फोक म्यूज़िक वगैरह में हुआ, पेंटिंग में मुझे लगता है कि हम और बहुत कुछ कर सकते हैं। तो वो जो एक कमाल की स्ट्रांगनेस, एक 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 लेवल की ऑर्गेनिटी, स्ट्रेट एक्सप्रेशन वगैरह, तो बहुत कुछ पॉसिबिलिटी है। और फिर उनके जो पॉस्चर है वो एक एक लेवल का रिलैक्स एटमॉस्फियर है, माने वो एक आगे जाके देखेंगे एक कैरेक्टर अगर नाच रहा तो अपने अपने मूड में है, या एक एनिमल सोया हुआ है तो बिल्कुल सोया ही हुआ है। तो इस तरह के एक आसपास में जो देखा होगा, जब कॉन्शियस खुद नहीं होगी, मैंने उसने कभी नहीं सोचा होगा कि मैं पेंटर बनूंगी, पर ये जो अनुभव हुए होंगे वो फिर आप एक इस तरह की कॉन्शियसनेस में डाल दो कि एक ट्रेनिंग आपको फिर वो अनुभव हेल्प करती है। मैं ट्रेनिंग के टाइम आप फला चीज में पेंट करूंगी ऐसा नहीं होता, मगर एक काम करने की एक प्रोसेस होती है, और साथ साथ अपने आप को अलाउ करो आपकी कॉन्शियसनेस, पुरानी मेमोरीज वगैरह चीज लाने की, तो काम को फिर एक बहुत बड़ी रिचनेस मिलती है जो आप आगे अनुभव करेंगे। अगेन आप देखेंगे एनिमल एकदम ह्यूमन बन जाते हैं। अब देखेंगे पॉल क्रिक की वो जो रिपीट करने वाली लाइन की इन्फ्लुएंस भी इधर अच्छी तरह से है। ये जो टेक्निक थी एक वो इंटरेस्टिंग, अपने आप हमेशा कुछ क्रिएट कर लेती। तो
सपोज ये इसका बैकग्राउंड है तो वहाँ पिंक लगाया हुआ है ऑयल में, और वो सूख जाने के बाद इस तरह का लाइट कलर लगाया हुआ है, और फिर नीडल से लेके कुछ स्क्रैच करती थी तो नीचे के कलर की भी एक इफेक्ट ऊपर आ जाती थी। तो हमेशा एक हैंड वोवन एक अपनी टेक्निक तैयार कर लेती थी। तो इस तरह से कलर का भी एक काफ़ी इंटरेस्टिंग ग्लो है इसमें। अब देखेंगे एनिमल फिगर्स वगैरह की जो एक गांव की एक जो एटीट्यूड है वो बिल्कुल यहाँ, कभी कभी डायलॉग विथ ऑलमोस्ट विथ एनिमल माने, वो एनिमल बिकम ऑलमोस्ट कैरेक्टर। ये पेंटिंग अभी जकार्ता के म्यूजियम में है और काफ़ी बड़ा काम है, ऑलमोस्ट 10 फीट 6 फीट का। विलेज फेस्टिवल वॉज टाइटल। ये सब छोटे काम है, उसने एक सीरीज करी थी कि अलग अलग एक्सप्रेशंस हेड के साथ है, एटीट्यूड्स। इसमें देखेंगे रिपीटेशन ऑफ डॉट्स एंड लाइंस, बिल्कुल पॉल क्रिक की जो ट्रेनिंग थी। ये हमारी छोटी लड़की का पोर्ट्रेट बनाया था उससे। ये दुर्गा करके उतना ही बड़ा 5 फीट 10 फीट नेशनल गैलरी ऑफ मॉडर्न आर्ट के पास है दिल्ली में। ये ऑलमोस्ट 4 फीट 6 फीट का बड़ा काम है मगर बिल्कुल स्केची वैसे। ये आगे वाले और ये पूरा एक दुर्गा के ऊपर सीरीज किया हुआ था। ये सब काम काफी बड़े बने, ये 4 फीट का है, आगे वाले 6 फीट का काम था। द पोर्ट्रेट ऑफ गांधी। अगेन दुर्गा। बीच में ये पूरा एक शो था, ब्लैक एंड व्हाइट में ही काम किया था। ये सब सीरीज के काम है।
एक पूरी काफी लंबी सीरीज है इसकी। ये हम इजिप्ट गए थे और वहां से वापस आके वहां की कुछ इन्फ्लुएंस को लेके उसने काम किया था। गॉडेस सीरीज काफी लंबी है, काफी काम किया था उसमें ये सब। ये भी 4 फुट 12 फुट का बड़ा काम है, 3 पैनल्स है। बद्रीनाथ की एक टूर करके आए थे, उसके बाद उसकी जो कुछ भी इन्फ्लुएंस थी वो उसमें। अब इस काम से हम लोग काफी ट्रैवल कर चुके हैं, तो एक बार इजराइल गए थे और वहाँ उसने, माधवी का कहना है, उसने होलोकास्ट म्यूजियम देखा तो खूब ही डिस्टर्बिंग था, और उसके बाद सामने ही चर्च था, तो वो अनुभव बिल्कुल कमाल का लगा। और उसमें एक पत्थर भी है जहाँ क्राइस्ट को क्रॉस से उतार के वह सुलाया हुआ था वगैरह। वो एक पूरी टूर के बाद में माधवी के काम में एक क्राइस्ट का एक इमेज आना शुरू हुआ। ये पेंटिंग से लास्ट 6-7 साल से माधवी ने रिवर्स पेंटिंग करना शुरू किया। रिवर्स पेंटिंग के बारे में पता होगा कि पेंट पीछे करना होता है और फिर आप उल्टा करके एग्जिबिट करते हैं। तो ये पूरी सीरीज का ये पहला या दूसरा तीसरा पेंटिंग है जिसमें क्राइस्ट की इमेजेस यूज करके, ये 4 फीट 6 फीट का बड़ा काम है और लास्ट 6-7 साल से वो इसी क्रिश्चियनिटी के ऊपर और क्राइस्ट को लेके ही काम करती है। क्योंकि उसके बाद हमने वो इज़राइल के एक्सपीरियंस के बाद, खास करके जेरूसलम में जिस तरह से अनुभव हुआ, और उसके बाद मॉस्को मैंने रशिया हम 2 बार घूमे, तो वहाँ जो आइकॉन्स है उसमें जो क्रिश्चियनिटी के और क्राइस्ट को लेके जो काम किया है वो उसको बहुत अच्छी तरह से इन्फ्लुएंस हुआ है। तो ये फिर इमेजेस मगर यह है रिवर्स पेंटिंग। ये अफ्रीका के बाद किया था, अगेन रिवर्स पेंटिंग 4 फुट 4 फुट का है। ट्रैवलिंग से बहुत फायदा हुआ है और कुछ ज्यादा उस समय तो बात नहीं करती, मगर उसके दिमाग में जो कुछ भी होता है वो फिर काम में आसान से एक ट्रांसलेट होता है। ये भी 4 फुट 4 फुट का काम है, ये सब रिवर्स पेंटिंग है। ये भी 4 फुट 6 फुट का बड़ा काम है। ये ऑलमोस्ट पहला दूसरा काम है कि तब वो टेक्निक एक्सपेरिमेंट करने में। ये अगेन इजिप्ट से आने के बाद का काम है।
ये काफी 4 फुट 8 फुट का बड़ा काम है। अभी ये जैसे बीच वाला बोट है, तो हम एक चर्च में जेरूसलम में जा रहे थे, तो वहाँ कहीं पत्थर पे एक किसी ने बोट बनाई थी और इस तरह के मुखौटे थे, तो वो दिमाग में रह गया होगा और फिर रात को हो सकता है नोट भी किया हो, फिर बिल्कुल इस तरह से यहाँ इस तरह से ट्रांसलेट होता है। लास्ट इस सीरीज का कुछ 20-22 काम का एक बहुत बड़ा शो सीगल वालों ने कलकत्ता में म्यूजियम चर्च में किया था, तो बड़ा कमाल का एटमॉस्फेयर लगता था कि चर्च के बीच में ओपनिंग डे 1000 मोमबत्तियाँ जलाई थी और उन्होंने कमाल का ओपनिंग किया था। सेम एग्जीबिशन फिर अभी दिल्ली में भी हुआ। थैंक यू सो मच मनु जी एंड माधवी जी, व्हाट अ वंडरफुल एक्सपीरियंस ऑफ you know, the whole journey. And many of you may not be knowing that they share a relationship of, you know, not only physical space, but also spiritual, professional, creative space for the last almost, in one way, 60 years or 65 years, and physically, at least 55 years of togetherness. And it's not a joke to be able to respect each other, each other's work, each other's spaces, and each other's, you know, ideas, which may sometimes differ. Sometimes one can, if you are a professional creative person and constantly thinking about your environs and surroundings, you end up sometimes, you know, differing with each other. But I've seen them, it's almost like a jugalbandi, but in a very different direction. Manu Parekh's work is, you know, in a way contemporary, which we see, but hers, if you could coin a new term, could be called maybe, you know, traditional folk contemporary expressionist painting. Mm. And Madhviji speaks less, but when she speaks, her voice is very powerful and very definitive. And even the mighty Manu Parekh has to say yes. he cannot counter. And many others also. Mm. She has chosen not to speak today. I do not know why, whether such an agreement really exists in their life, really or not. मैं शायद इसी टर्म्स पे तैयार हुई कि मैं कुछ नहीं बोलूंगी, पर आप क्वेश्चन आंसर में जरूर जवाब देगी। माधवी को पेंटिंग की सब डिटेल याद रखना बहुत। एंड वन आयरोनिक काइंड ऑफ अ कोइंसिडेंस इज दैट सिज हियर्स लेडी हुम ही काइंड ऑफ यू नो टोल्ड अस दैट फ्रॉम गॉट इंस्पायर्ड फ्रॉम गंगा देवी एंड द फोकिश ट्रेडिशंस हैविंग कम फ्रॉम अ रियल रूरल बैकग्राउंड एंड हैविंग रीच्ड हियर एट दिस पॉइंट इन टाइम, बट we must have noticed some young girls, you know, leaving the auditorium in between. I can, if I comprehend or try to understand, it must have been their hostel closing time, you know.
So this is the times we are living in where women are not really given that kind of a liberty that they can do what they really want to do. That's my presumption. Maybe they left on their own, but this is what is happening. Any question, please? आपने जो reverse painting किए हैं, ये glass के ऊपर हैं या के plexiglass या किस चीज़ के ऊपर हैं? Tanjore painting जो होते हैं ना? नहीं, medium glass के acrylic. एक्रिलिक शीट पर एक्रिलिक कलर पर हमने सीखा उधर से ही मतलब तंजोर पेंटिंग पीछे से जिस वो स्टार्ट करते हैं ना सुब्रमण्यम जी करते हैं और नलिनी मलानी ने किया फिर मैंने शुरू किया और भी लोग करते हैं मैं पता नहीं बेसिकली तो जो तंजोर पेंटिंग की ट्रेडिशन है वो ग्लास पेंटिंग है और वो पीछे किया जाता और फिर आगे से उसको फ्रेम करके देखा जाता तो हुआ तो उधर से शुरू हो हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा काम किया है और मॉडर्न वे से इंट्रोड्यूस किया सुब्रमण्यम साहब ने और उन्होंने बहुत कुछ काम किया है उसके बाद नलिनी का बहुत बड़ा बॉडी ऑफ वर्क है तो बाकी कुछ छोटे मोटे लेवल पे काम हुआ है बाद में फिर माधवी ने कुछ ये पूरा ही एरिया 7-8 साल का मगर ये एक्रेलिक शीट है क्योंकि कांच अभी भी रिस्की लगता कि अगर टूट गया तो और इतने बड़े स्केल में करना है तो मुश्किल था इसलिए एक्रेलिक शीट है They have been so generous. In the last 3 days, Madhavi ji has almost completed a canvas in our typical style, and Manu ji has completed one painting and 3 different examples of, charcoal and oil pastels examples, which they very generously are going to donate to the Chandigarh Lalit Kala Academy. We have, of course, in our collection, Paramjit Singh, Jatin Das. Sudhir Patwardhan, Atul Dodia, Sudhir Kerkar, and now both of them. So one day we'll have a body of work, then we'll have an exhibition of these works. Thank you so much. This is just to show, share with you. And the workshop continues tomorrow as well, till about 5. So anybody who wants to come and visit and see how artists are painting their canvases, they're very welcome. Any other question, please? I'm surprised about the young people. They seem to know everything. कुछ question बना डाली है। हाँ। पहले तो बहुत सारे लोग थे जो हम answer बना डाले। कुछ तो पूछने के लिए पूछते थे। आजकल जो सचमुच अंदर कोई सवाल है, तब भी कोई नहीं पूछ रहे हैं। क्योंकि there's so much of imagery. There's so much so many so much iconography in there. There's so many symbols. There's so many different things in life, trees, and animals, and birds, and so किसी के मतलब एक के पेट में उसके पेट में आगे की आगे कितनी layers हैं and then they are being expressed in different kinds of techniques of colors, applications, then the textures, then and she works not only with oil, she works with acrylics, she works with on watercolor and also reverse painting. So all kinds of because she's a free bird, she's not been trained in a college of art. College of art sometimes trains not to do certain things which sometimes you don't really liberate yourself from. But she's already liberated. She has nothing to lose. And she's only to gain. And she's gained and gained and gained. And that's where she's reached. And Manuji ka aapne dekha hi hai. And in fact, he's not speaking here. But once he sits somewhere, he tells so many anecdotes about Indian art, about his artistic journey, is about their married life, and also his associations with certain places, people, because he's had the good fortune of having kind of been friends with from Souza to Hussain to Subramanian Sahab, and then the younger generation also. He's still very young at heart. Physically, he's very fit. God willing, he keeps fit for another long, long years. ये वर्कशॉप में ये वही एक इंटरेस्टिंग लग रहा था कि जितने यंग लोग हैं तो सिर्फ हमने काम और टेक्निक वगैरह की बात तो करी पर उसके साथ साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग कि एक आर्ट कहाँ से पैदा होती है जो कुछ भी होता है इंस्पिरेशन बोलो कि कुछ भी मगर ये हम थोड़ी बड़ी बड़ी बात करते मगर बड़े शब्द यूज करते हैं मगर उसका हो सकता है कंक्लूजन सामने पड़ा हो और आपको पता नहीं तो सबसे बड़ी बात होती है कि साथ साथ लाइफ को भी देखना आसपास की एक रियलिटी को ऑब्जर्व करना
वो सब चीजें, आज ही मैं कुछ स्टूडेंट को बोल रहा था कि नंदलाल बोस बोला करते थे कि भाई एक वो ट्री बनाना है तो ट्री के सामने बैठे रहो, मैंने बहुत कुछ टाइम ऑब्जर्व करो और उसके बाद मैंने वो काम करने की कोशिश करो। तो एक छोटा सा एग्जांपल है, तो सिर्फ वो काम करने से मतलब नहीं, लाइफ के दूसरे पहलू है वो भी आपको आपको खुद को भी असर करेंगे और आपके काम को भी करेंगे। तो जो आसपास के और थोड़े क्वेश्चन नहीं आ रहे उसका ही रीजन मेरे ख्याल से काफ़ी एक एरिया में मैं बोल भी चुका होगा कि कौन से एरिया में से हम पेंट करते हैं, वो एरिया भी बोलना और आप लोगों को बताना जरूरी था। माय क्वेश्चन टू माधवी जी इज कि यू हैव बीन इन बिहार एंड मधुबनी पेंटिंग्स का काफ़ी इन्फ्लुएंस आप पे रहा होगा, पर आपके पेंटिंग्स में मधुबनी पेंटिंग्स का इन्फ्लुएंस कम देखा, बल्कि जो आदिवासी एरियाज में जो घर होते हैं, झुग्गी झोंपड़ीज होती हैं, उनके बाहर मोटिव्स बने होते हैं, उनका काफ़ी कुछ देखने को आपको मिला। और माय सेकंड क्वेश्चन इज़ कि आपके ज़्यादा पेंटिंग मैंने देखी हैं अभी 2007 और 2008 में ज़्यादा बनी है, उसके बाद भी आपने पेंट काफ़ी किया है 2007 में, तुम लोग साथ में बहुत खूब किया हमने मेरे ख्याल से, काफ़ी 5-7 बार प्रदेश में गए, वापस आने के बाद फिर फटाफट करो नहीं तो भूल जाओगे, तो मैंने किया है। फिर मधुबनी बाद तो मैं मधुबनी पहले मैंने मेरा ही काम था, फिर मैं मधुबनी गई थी और इनके साथ, तो बाद में मैंने देखा करे तो मेरा जैसा काम लग रहा है, अब मधुबनी में करते हुए मुझे पता ही नहीं था मतलब। खास काम तो मैं लड़की मेरी 94 में जब कॉलेज छोड़ के गई बम्बई तब मेरे को टाइम मिला, तो मैं खुद ही देख रही थी कि मैं बाद में अकेलापन तो क्या करेंगे, चलो काम करने से माइंड भी बिजी रहेगा, मैं खुद ही आज वही अपने आप देख रही थी कि 94-95 में मैंने काफ़ी काम किया है, वो जाने के बाद मुझे लगा कि काम करने से मन बिजी रहेगा, नहीं तो फिर मिसिंग होता। जो आपका फर्स्ट पिक्चर था सिर्फ एक एग्जांपल, जो स्टूडेंट एज में जेजे में कॉपी कर रहा था तो शुरुआत उससे किया, बाकी वो तो ऐसा ट्रेनिंग था, मतलब एक एक सब्जेक्ट था तो हमें सीखना था और वो सीखने सवाल बाद में वो कितना हेल्प करता है उसके बाद यू स्विच ओवर टू मॉडर्न आर्ट, और उसको फिर अब हम जब मॉडर्न आर्ट पढ़ने जा रहे हैं तो उसको क्लासिफाई नहीं करेंगे कि हम पहाड़ी मिनिएचर ले रहे हैं कि कुछ, मिनिएचर पेंटिंग से मतलब था और वो एटीट्यूड हम सीखने के लिए। मैं जानना चाहती हूँ कि अगर मनु पारेख सर आपकी लाइफ में ना होते तो क्या तब भी मतलब आप आर्टिस्ट रहते, आपका बैकग्राउंड क्या था एज अ चाइल्ड या बिफोर मैरिज, क्या आप थे इंटरेस्टेड आर्ट में और पेंटिंग में, या और मुझे जैसे इन्होंने कहा कि मधुबनी से ज़्यादा और इन्फ्लुएंस दिखते हैं, मुझे गॉन्ड पेंटिंग का बहुत स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस दिखता है, या आप जहाँ से हैं गुजरात में, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग आप गुजरात से हैं, तो गुजरात के क्या फोक आर्ट का कुछ इन्फ्लुएंस है आपके काम में, या मैं आपके बैकग्राउंड के बारे में ज़्यादा जानना चाहती हूँ। वो तो बाद में आया ना, पहले मेरा फादर, मेरा पापा, मेरा बापू मतलब ऐसे मत बोलिए, हर एक के पहले लाइफ तो बाप ही आते हैं ना, बाद में शादी होने के बाद पति के कोई भी बताए, मेरा पापा ही प्रोग्रेसिव था, ये उनकी 4 लड़कियों में हमको लड़कियों की तरह नहीं पाला है, हमको लड़कों की तरह पाला है, बोले सबसे बात करो, इतना डिस्टेंस रखे, ऊपर वाले से डरो, मेहनत करो, ऐसा हाथ रखो, ऐसा नहीं, कुछ 4-5 बातें इतनी सिखाई है जो अभी भी लाइफ में आ रही है। और पेंटिंग का श्रेय इनको जाते हैं, इसलिए आज मैं बोलना भी नहीं चाहिए, जो बोले उसे बहुत अच्छा बोला, क्योंकि गुरु है, गुरु से शिष्य, गुरु को पहले दाग मार दीजिए। अब आपका जो एक दूसरा क्वेश्चन है कि माधवी को फोक आर्ट से कोई मतलब नहीं है, वो रूरल बेल्ट की सेंसिबिलिटी से मतलब है, तो इसलिए आप ये सब क्लासिफाई मत करो कि गॉन पेंटिंग का इन्फ्लुएंस है कि नहीं, कि मधुबनी का, वो तो अननेसेसरी, उसको मतलब ही क्या, जो जिसको आर्ट से ही मतलब नहीं था बचपन में, तो मगर जो रूरल सेंसिबिलिटी, जो खेत में जाते समय एक आराम से एक भैंस बैठी हुई है, बाजू में एक लड़का उससे बात कर रहा, वो जो देखा है और वो जो मेमोरीज है, उससे उसने कॉन्शियसली आर्ट में कुछ नहीं किया है, बल्कि जो सिखाने का एरिया की जो बात है, तो मैंने बिल्कुल उसके माइंड में एंटर भी नहीं किया है, ना उसको कुछ सिखाने की कोशिश करी है। मैंने अगर मेरा थोड़ा सा जो कॉन्ट्रीब्यूशन है तो वो है कि उसके दिमाग को जरा भी छुआ नहीं है, समझा जरूर है, मगर सिखाने वाली बात जो टेक्निक है वो 4 पहिए लगा दिए हैं
कि ताकि रोल करे और रोल करके जो अब खुद को जो बोलना है वो भाषा बोले। अब ये एक बड़ी थोड़ी सी डिफिकल्ट जर्नी है कि आप सोचोगे 20 साल 25 साल विलेज और फिर सीधा बॉम्बे कलकत्ता दिल्ली और उसके बाद ऑल ओवर वर्ल्ड घूमना। मगर आई विल गिव यू वन एग्जांपल। ये कलकत्ता में मुझे याद है कि एक दिन मेरे एक फ्रेंड थे, वो आए और बड़ा टेरेस था, दूर जाके सिगरेट पी रहे थे और उनके लिए चाय बना दी। अब चाय बन के उसको बोलना है, उनको नए रिलेशन है तो जनरली विमेन वेरी स्मार्टली बोले फला भैया बने अग्रवाल भैया या बल्लू भैया चाय तैयार है। वो भी नहीं करना है क्योंकि वो चापलूसी वाली लैंग्वेज भी नहीं आती ना सीखी हुई है। हाँ तो उसने सीधा वो दरवाजा था उसके ऊपर नॉक किया ठक ठक ठक, तो उन्होंने देखा बोले चाय। तो इतना मैंने एक स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होना, और इसको आप कोई टाइटल नहीं दे सकते, वो सिर्फ खुद है वहाँ। अगर मैंने उसको सिखाया होगा कि ये क्या कर रही है यार तुम, कोई आए तो उसको हेलो बोलो बाद में थैंक यू बोलो, अगर ये किया होता तो बिल्कुल गड़बड़ होती। मगर जो नहीं किया वो कॉन्शियस से किया कि अगर मैं ये सिखाऊंगा तो एक लेवल की जो ओरिजिनलिटी है एक बिहेवियर में, और ये मैं छोटी छोटी चीज ऑब्जर्व करता हूँ इसलिए मैं आपको ये बोल सकता हूँ कि उसने बिल्कुल ठक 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 किया। हाँ और वो आदमी ने पीछे देखा तो चाय, क्योंकि उसको नया रिलेशन है, भैया भी नहीं बोलना भाई साहब भी नहीं बोलना, वो जो एक हम एक रेडीमेड लैंग्वेज जो हमारे दिमाग में होती है वो ना सीखी थी ना सिखाई गई। तो एक लेवल का रॉ रहना, हम क्या होते हैं हम बहुत जल्दी एजुकेटेड हो जाते हैं, बहुत जल्दी कल्चर्ड हो जाते हैं। अभी मैं यहाँ बहुत कुछ चीज़ें ठीक से सजा भी नहीं सका हूँ बहुत कुछ, तो ठीक है आप मेरी बात सुनिए थोड़ा आराम से काम देखिए, कोई इधर उधर हुआ कोई एक 70 का काम आ गया या 80 का काम उसके भी पहले आ गया ठीक है। मैंने इतना ज़्यादा कल्चर्ड हो जाके खुद को ख़त्म कर देने की क्या ज़रूरत है, इससे अच्छा हो सके इतना जस्ट बी नॉर्मल। उनको तो ना भाई साहब बोला ना कुछ और बोला, आपको क्या बोलती हैं मनु पारेख? आज तक जनरली एक रिलेशनशिप के नाम बड़ा होते नहीं है, वो तो आप सब मानेंगे कि एक अंदर के पर्सनल नाम होते वगैरह। आज तक मेरा नाम मनु पारेख चाय पीया और मैं चुपचाप बैर कर लेता हूँ। वैसे अभी ये बातें इसलिए मैं बोल रहा कि ये कैरेक्टर है जो स्पॉइल नहीं हुआ तब फिर काम में, जनरली हम हमारी कॉन्शियसनेस में ही गड़बड़ कर लेते हैं। अब ये हो सकता कि यहाँ से कंटिन्यूटी फिर मेरे काम वगैरह में हुई होगी तो देन विलेज वीमेन के उनकी कमाल की एक इंस्टिंग वगैरह और ये भी मिले। मगर ये जो आप देख रहे हो कमाल की एक एनर्जी होती है और ये मैं सारी जिंदगी मनु पारेख सुनता हूँ आने कोई भी एक टाइम में इनको इनका जो एक्सपीरियंस है वो लगभग मतलब 14-15 साल की उम्र से गांव में इतना घूमे हैं एंड विद हैंडीक्राफ्ट बोर्ड ही इज बीन ट्रैवलिंग डीप डाउन इनटू द रूरल एरियाज ऑफ द कंट्री and trying to kind of you know help the local communities, local people, local artisans, taking art material from Delhi and other places, supplying them there, getting them painting from them and bringing them back. And sometimes he's been associated with the mighty Pupul Jaikar, then Indira Gandhi and those people who were at that time at the helm of affairs of the art and the you know political scene of the country. And he has also done a lot of theater. You would see in his voice and in his, you know, actions and gestures that that theater training is also there. And he's also done a lot of work with people who are completely modern, contemporary in their approach. So there is a whole lot of, you know, confluence of the people who are really grounded, close to the earth, close to the natural smells of this world, and also to the make-believe world, which sometimes is also the world of the folk people, which really is not make-believe world, which is their real world. And then at this time,
still continuing that, you know, conference and trying to imbibe newer nuances of artistic expressions. Thank you so much. Now, Madhuji. Care, this is something taking from what you said, that you have not given them influence. You have not given them influence. Care, this is a very beautiful thing. And you have talked a real partnership. But over the years, Madhuji, क्योंकि आप गांव से आए और शहर में गए, कलकत्ता देखा आपने और फिर आप दिल्ली आए और फिर आपने इतना ट्रैवल भी किया, रशिया गए, इजराइल गए और वगैरह वगैरह कई जगहों पे गए, तो ये इनोसेंस जो आपकी रूरल इनोसेंस और एक रूरल सेंसिबिलिटी, खैर रूरल सेंसिबिलिटी तो रहनी है, बट एक इनोसेंस जो है एक एक्सपीरियंस के साथ कहीं ना कहीं हम खोने लग जाते हैं, उसको समेटा आपने कितना और कॉन्शियसली कोशिश की, और कहीं ना कहीं ये एक्सपीरियंस नेगेटिव नहीं, पॉजिटिव भी हो सकता है, लेकिन वो इनोसेंस को कायम रखना कितना पॉसिबल था और कितना आप रख सके, क्या आप इस पर कुछ लाइट थ्रो कर सकते हैं? साइकोलॉजिकली बचपन जिसका अच्छा होता है ना, मैंने अपना गांव में 20-25 साल के जो बिताया बहुत ही अच्छा, जिसको बोलेंगे खेलना कूदना, कोई चिंता नहीं माँ बाप के घर में है, वो हमको फ्रीडम था, जहाँ जाओ, हमारा खेत भी था, उधर भी जाती थी मैं, सबके साथ बात करना, और मेरे पिताजी गांधीयन थे, तो पूरा गांधी जी की सारी बातें जैसे हमारा घर में अप्लाई होती थी, डिसिप्लिन रखना, नियमित रहना, हर एक चीज़ अपनी जगह पर जो उसे रखना, कि कभी भूलो नहीं, आँख बंद करके देखो, तो सब सब जो होता है छोटा छोटा नियम हमको सिखाया हुआ था। अब इनके साथ रहने के बाद तो आर्टिस्ट हो गए ना, तो कोई ठिकाने कभी कभी नहीं होता था, तो असल में वो पुरानी मेमोरी हमेशा आगे काम करती थी, इन्होंने मेरे को आर्ट सिखाया, पर डिसिप्लिन वो पुरानी मेरे में था, हमारे घर में कभी कभी होता था धड़ाधड़ भी होता था, फिर मैं सारा कर लेती, अब मैं भूल बैठ गए कि नहीं लड़े, बहुत लड़े हम नहीं, अब काम ही करो, तो इनको नौकरी करना पड़ता था, मेरे घर संभाला, बच्चों का संभाला, पढ़ाई, ये नौकरी करके आते थे, फिर साथ साथ मेरा पेंडिंग भी देते, मैं पेंडिंग ही करती हूँ, मुझे कुछ पता नहीं था, टाइटल फ्रेमिंग करना सारा काम वही करते, कहाँ बेचना सुख ले, ये सब नहीं जाते हैं। अब जो इनोसेंस की जो बात कर रहे हैं, आपने देखा उस अपने तरह से बोलने की कोशिश की, मगर इसका कोई एफर्ट मुझे लगता कॉन्शियस लेवल पे उसने नहीं किया होगा, मगर वो खुद कैरेक्टर ही ऐसा होगा, अपनापन जो बोलते हैं, जो उसने छोड़ा नहीं होगा, एक लेवल की जिद काम की होगी कि मैं इतने में इस तरह से ही बर्ताव करना चाहूंगी। सवाल वो होता है कि एक दूसरा फोर्स चेंज करवाता है, तो शायद मैंने वो फोर्स नहीं लाया होगा, मगर साथ साथ आपने देखा होगा एक इसमें अंडरलाइन एक क्रिटिसिज्म गया कि मैं दूसरे घर का था, अब नहीं मगर सीधी बात है ना कि विमेन के लिए वो एक अपना मत, आप माधवी की जो बात अभी हुई है उसको आप एनालिसिस कीजिए, आप आधा घंटा बात हो सकती है कि खुद के घर में बचपन में जिस तरह की लाइफ होती है, हाँ जिस तरह का एक मैंने जो मैं जाके देखता था बिहेवियर पैटर्न, और मैं मुझे थोड़ा इंटरेस्ट है ये सब स्टडी करने का, तो शी वॉज लाइक ए टॉप बॉय, तो मुझे बिल्कुल उस समय कॉन्शियसली पता था कि इसको अगर मैं कुछ भी थोड़ा गड़बड़ करने की कोशिश की तो मेरी लाइफ फेल होगी। हाँ ये मैं कबूल करता हूँ आपके सामने, एज ऑफ 20 ये मुझे सब सोचना पड़ा था, मगर मेरा कहना है कि आप खुद अगर इतने जेन्यून हो, आप बचपन की एक अच्छी परवरिश हो, फ्रीडम हो, लड़की होते हुए भी घर में चार चार लड़कियां, तो भी सेम व्यक्तियों को जब एक शादी करके एक दूसरे एरिया में आना पड़ता ना, वी हैड ए अरेंज मैरिज, तो ऐसा भी नहीं था कि आर्ट कॉलेज में मिले और हाथ में हाथ पकड़े और कुछ बातें करी तो एक मिलने वाली बात ही नहीं थी, मैंने द मोमेंट शी केम टू माई हाउस लाइफ मस्ट बी टोटली डिफरेंट नो, एंड वी वर लाइक ए एक्सप्रेसिव आर्टिस्ट, माने होल फैमिली पांच भाई वगैरह, और जोर से बात भी करना है, लड़ भी लेना है, हाँ तो फॉर हर इट मस्ट बी डिफिकल्ट, तो ये जो अंडरलाइन क्रिटिसिज्म है उसमें जरूर एक रिवोल्ट होगा कि आई एम नॉट गोइंग टू बी लाइक दिस, आई एम नॉट गोइंग टू एक्सेप्ट दिस, तो उससे क्लैरिटी, फिर से आदमी वापस अपने बचपन में चला जाता, अपनी गुड मेमोरीज में चला जाता, बॉम्बे आए, शहरों में आए तो भी एक लेवल का
वो नहीं देखा होगा. तो अगेन बॉम्बे कलकत्ता रहने के बाद भी मेमोरीज चली जाती होगी पीछे. तो जो पीछे जो बचपन का जो पूरा अनुभव है जो अंदर स्टोर हुआ होगा वो एक एक्सप्रेशन मिलने से, एक स्पॉन्टेनियस एक्सप्रेशन मिलने से उसको इन्फ्लुएंस करता होगा. तो ऑल द टाइम आप देखो काम में वो शेल्टर ढूंढती है और सीधा विलेज में घुस जाती है, सीधा बचपन में घुस जाती है, सीधा मैंने पास में चली जाती है, मेमोरीज पे चली जाती है. एंड दैट क्रिएट अ ट्रिमेंडस एनर्जी और फॉर्म फॉर ए आर्टिस्ट. इसमें कुछ फैसिलिटी है और कुछ नहीं है उसका भी यूज है. ये जो उसने आयशा से मैं इनके घर गई उसमें तो एक बड़ा अंडरकरंट एक है कि पूरी लाइफ बदल गई होगी ना. और फिर वैसे भी वुमेन के बारे में तो दड्डे शादी करके दूसरे घर जाती हो तो एंटायर होल बिहेवियर पैटर्न बदल जाती है उसके लिए. तो वो कैसे बैर करती होगी, कैसे एडजस्ट करती होगी, वो कहानी तो हम बहुत कम जानने की कोशिश करेंगे. मगर वो एरिया बहुत ही इम्पोर्टेंट है और उसका ये अच्छा एग्जाम्पल है कि आप कैसे, और रास्ता आपको ढूंढना है. मैंने शायद उसके दिमाग में वो वापस चला जाना ऑल द टाइम माइंड में, भले आप न्यूयॉर्क घूम रहे हो, भले आप कलकत्ता में रह रहे हो, फिर भी ऑल द टाइम चला जाना. और दूसरा एक कलकत्ता जैसा आर्ट फॉर्म का एक ये मिला कि सब आर्टिस्ट है, एक आर्टिस्टिक एटमोस्फियर है, तो आर्ट कैसे होती है. तो फिर आपको भी एक इंस्पिरेशन रहता है. मैंने हम सत्यजय की फिल्म में उनकी प्रेजेंस में 15-20 आदमी के बीच में देखते थे तो वो विलेज की बात करते तो एक एक लेवल का उसको बहुत आत्मीयता लगती होगी कि पत्थर पांचाली आप देखो तो बिल्कुल एक सहजता जो है गांव की सबसे बड़ी बात है इंस्टिंक्ट, वेरी पावरफुल इंस्टिंक्ट जो गांव के लोगों में होती है और वुमेन में तो सबसे ज्यादा होती. तो ये बचाए रखने से मतलब है. अब वो कॉन्शियसली करती तो आर्टिस्ट ट्रेन हो जाती. तो शब्दों से बोलने से मुश्किल है ना, क्योंकि शब्दों से बोलना एक अनुभव को, ये तो एक नया मीडियम हो गया. वो ना मैं बोल पा रहा हूं ना ये वो तो बोल पा रही है. तो नहीं बोल पाना इट्सेल्फ ही एक सक्सेस है. इवन मैं मेरे ख्याल से दूसरे आर्टिस्ट की कंपैरिजन में इट्स अ रॉन्ग वे टू, मैंने मेरी लड़की देखे कि यहाँ बैठी होती तो मुझे डांट पड़ती कि ये क्या तुम्हारे टाइटल्स का तुम बोल नहीं रहे हो, मैंने यार इधर उधर हो रहे है. मैंने कहा होने दो, आज तक मैं यहाँ आया हूँ एक डेढ़ साल, लंदन में पढ़ के आई है इसलिए वो सारा हाँ, मैंने उसकी पढ़ाई अलग है. हाँ, वो रॉयल कॉलेज में पढ़ी है तो इस तरह से बात करेगी. पर उसके सामने भी चुप रहना और जवाब भी देना. तो मैं बोल सकता कि भी ठीक है, वी आर नॉट दैट एजुकेटेड. मैंने सवाल ये होता है कि यू शुड आंसर देम. अपने आप को बचाना है तो आंसर देना आना चाहिए. तो विच इज़ ए वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. जैसा मेरी डॉटर ने एक दिन मुझे टांग खींचने के लिए बोला कि आई हैव ए टू डॉटर्स, एक पेंटर है और एक फोटोग्राफर है. तो ये तीनों तो किसी को बोला कि भाई हमारे घर में थोड़ा जेंडर इम्बेलेंस है तो माई फादर को थोड़ी प्रॉब्लम होती. इमीडिएटली आई सेड यस आई एग्री विथ यू बट विथ अ डिफरेंस, देर आर 3 मैन एंड 1 वुमन इन योर हाउस. I don't mind. तो ये इसका कहना है कि वो सुनेगी क्योंकि ये मैं काफी जगह बोलता हूँ ये चीज. एंड इट्स इंटरेस्टिंग, मैंने जवाब मजेदार है, मैंने उसका खिंचाई करना तो है ही इंटरेस्टिंग. उसके पीछे एक औरत का हाथ है लेकिन दाद देती हूँ कि आज के जमाने में उस जमाने का आदमी इस तरह का सोच सकता है. नहीं इसमें ये आप प्लीज माने ये ऐसा कोई ना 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 ये ये इसमें नहीं इसमें एक थोड़ा सा थिंकिंग है मगर बहुत पॉलिटिकली कॉन्शियसनेस हूँ ऐसा नहीं लगता मुझे. लगा आई एम लिटिल बिट एक बड़ा खराब वर्ड यूज कर रहा हूँ अच्छे इंटेंशन से कि आई मस्ट बी कनिंग के मुझे एक वुमेन की कंपनी से बहुत ही इंटरेस्ट है. ऑल द टाइम आई नीड ए वुमेन्स कंपनी. मैं औरत को 24 घंटा साथ रह सकता हूँ. तो अगर और हिंदुस्तान है तो आप प्रदेश में तो हो नहीं तो हिंदुस्तान में फिर हिंदुस्तानी वे से रहना पड़ेगा तो शादी करनी पड़ेगी और वाइफ के साथ रहना पड़ेगा. तो वाइफ शुड बी ए इंटरेस्टिंग पर्सन नो. तो शुरुआत में जो बढ़ावा दिया होगा तो आज हम दोनों साथ में बैठे हैं एट द एज ऑफ 75 एंड 72. तो वो एक कनिंगनेस थी दिमाग में कि
if women is interesting, then she can be a good company. And other thing, I don't know men ke kya problem hoti hogi, but a professional woman, a powerful woman is not a threat, but she is a good company. Aisa mujhe lagta hai. And I can buy. Honestly believe करता नहीं तो मजा क्या आएगा मतलब आपको typical just उनको दबा दो तो लोगों को पता नहीं कि आप खुद आपकी personality दबा देते हो हाँ तो वो फिर घुमा फिरा के तो नुकसान खुद को होता है हमारी जो कुछ भी माने behavior pattern है उसका आता तो खुद के ऊपर ही आता है तो ये अगर मैं result अभी हम enjoy कर सकता हूँ कि कभी भी इनविटेशन मुझे नहीं अकेले आता हमेशा दोनों को इनविटेशन होता कोई हिम्मत नहीं है मैं बोलूँगा कि किसी एक को बोलने क्या तो इतना ट्रैवल करते हैं हाँ मेरी डॉटर बोलती है क्या दे आर माने मच फॉर यंगर देन अस माने कि इतने आर्ट कैंप में जाते हैं इतना घूम तो वो एक शुरू में जो एक इन्वेस्टमेंट किया होगा ना हम जनरली इन्वेस्ट नहीं करते हम सब उड़ा देते हैं और मस्ती मस्ती बोलते हैं तो यंग एक जमाने में वो सब कुछ इन्वेस्ट किया होगा तो जिसका ये फल है मैं आपको एक छोटी सी पर्सनल बात ही बोल रहा हूँ कि कलकत्ता में 600 के 650 रुपया पे था उसमें 100 रुपया घर बेचता था वगैरह वगैरह माधवी मुझे 100 रुपया देती थी ड्रॉइंग मटेरियल का तो मैं उस जमाने भी में मेरे काम या इसके काम है कैमल के कैनवास के खरीदे हुए और वी आर गुजराती है गुजराती वीमेन आर टेरिबल हिसाब में मैंने उनके जैसा घर चलाने वाला बिट डिफिकल्ट हाँ तो मुझे 100 रुपया मिलेगा ड्राइंग मटेरियल का उसके अगेंस्ट एक टिफिन बॉक्स और 1 रुपया मिलेगा जो 2 टाइम बस का भाड़ा उस समय बंगालियों के साथ रह के पान खाने की आदत पड़ी थी वो वही मुझे मैनेज करना अगर मैं टिफिन बॉक्स नहीं ले जा रहा हूं तो वो मुझे ये नहीं बोले कि आज तू 2 रुपया लेके जा वो टिफिन बॉक्स तो तैयार ही है और अगर कुछ गलती हुई तो आई विल मैनेज फ्रॉम ए फ्रेंड बट वहां 1 ही रुपया मिलना है एंड दैट आई डिड फॉर 10 ईयर्स मेरा एक ही फ्रीडम हुआ करता था कि पेल जिस दिन हुआ उस दिन हो सकता है कि एक डजन केला लेके घर आए पर ये जो मैं बोल रहा हूँ इसमें कोई महानता नहीं है एक घर तो उसको चलाना है एक आदत थी पहले कि पे का दिन पैसा उसको दे देना है 100 रुपया मिलता था वो बहुत बड़ी बात थी कि कलर्स उस जमाने में आप जितना काम करो अच्छे कलर्स मन माधवी अभी भी वाटर कलर बाहर का अच्छा पेपर नहीं हो तो नहीं करती तो वो सब काम हमारे या इसमें भी देखोगे अभी भी फ्रेश और अच्छे हैं तो इसको मैं इन्वेस्टमेंट बोलूँगा इसमें मैं कोई किसी के न उसके ऊपर ओबलाइज कर रहा हूँ न अपने आप के ऊपर दया खा रहा हूँ कि देखो मुझे 1 रुपये में मैनेज करना पड़ रहा था नहीं आप इन्वेस्ट कर रहे हो आप फ्यूचर के लिए कर रहे हो ये कॉन्शियसनेस बिग वे थी तो हम जनरली ये सब बातें हम करते नहीं और फिर इसलिए हमें समझ में नहीं आता कि दुनिया चलती है सक्सेस देखते हैं ये देखते हैं मगर उसके सीक्रेट्स हम नहीं देखते आई एम इंटरेस्टेड इन दैट सीक्रेट और इसलिए मैं ये चीज शेयर करने को भी तैयार हूं कि एक छोटी सी एक चीज कि 100 रुपया पर मंथ मिलना इससे बहुत बड़ी बात है उस जमाने में और ड्राइंग मटेरियल 100 रुपये में अच्छा सा आता था आई एम टॉकिंग अबाउट 65 to 75 तो इन्वेस्टमेंट का जो एक है वो मैन एंड वुमन एक जवानी में वो खाली मस्ती वाला ही एरिया है हमने शायद उसके बदले बिल्कुल एक वो एरिया बने कमाल की बातें हैं वैसे पहली बार हुआ है कि हमारे पास इस तरह से पति पत्नी जो एक कपल आर्टिस्ट जो चंडीगढ़ में आए और उन्होंने इस तरह से हमारे साथ अपने ना केवल प्रोफेशनल ज़िंदगी की बातें शेयर की पर पर्सनल बातें जो कि हमारे सबके लिए इतनी इम्पॉर्टेंट हैं इतनी महत्वपूर्ण हैं कि हम इससे पेंट करना तो शायद नहीं सीख सकते क्योंकि इतना आसान नहीं है परंतु शायद जीवन को जीना बेहतर सीख सकते हैं जो बातें इन्होंने 35, 40, 45 साल पहले की वो अभी भी उतनी ही रेलेवेंट हैं हमारे लिए और यंग लोगों के लिए तो ख़ास करके आपने अपने जीवन में जीवन को
किस तरीके से किस जगह पर इन्वेस्ट कैसे करना है, ये हम सब, हमारी भी, मेरी भी उम्र कोई कम नहीं है, मेरे लिए भी बहुत सारे इसमें लेसन्स हैं कि हम कैसे सीख सकते हैं। मेरे आई एम श्योर मोस्ट ऑफ अस वुड बी लर्निंग अ बिट फ्रॉम हेयर एंड देयर। आप कभी जैसे उनकी सिंप्लिसिटी थी एंड यू यूज टू ऑब्जर्व हर एंड हर वर्क ऑल्सो एंड आप विलेज के अंदर भी गए, कभी आप टेम्प्ट हुए हैं टू यू नो डू वर्क लाइक शी डज? कभी आप उनसे इतना इन्फ्लुएंस हो कि आप अपने काम में उनके काम की तरह कुछ काम करने का मूड किया? नहीं, वो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि उसको जब सिखाने के टाइम ही जो मेरा ही माइंड काम कर रहा था ना, और मेरा माइंड ऑब्जर्व कर रहा था कि बहुत पॉसिबिलिटी है फोक एंड मॉडर्निज्म इकट्ठा करने की, तो वो अपने आप एक्चुअली उस एरिया में मैं काम कर रहा था शुरू में, मगर जब उसने मेरा वो काम देखा और फिर कुछ बातें होती थी और उसने जब शुरू किया तो वो इतना ज़्यादा नेचुरल था कि मैंने डिसाइड किया कि वो रास्ते में वो जाएगी और मैं अपना रास्ता ढूंढ लूँगा, जिसकी मजाक है, मैं अभी भी बोलता हूँ कि अभी भी मैं रास्ता ढूंढ रहा हूँ।